इतनी सारी गाड़ियों के बीच में से कैसे पहचानूंगा कि कौन सी गाड़ी चोर ले जा रहे हैं? मैं फिर भी पहचानने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, यही गाड़ी चोर ले जा रहा है, पर उसे देखने से बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है, मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। ले लो भाई, इसका तो पापड़ ही बन गया।